गौरा के ब्लॉक में लगातार हो रही बारिश के कई घंटों तक वह जनजीवन अस्त व्यस्त हो रहा है। वही सारा दिन आसमान में बादल छाए रहे हैं। वही रात में भी हल्की तेज हवाओं के साथ वह सुबह में भी बारिश ने अपना असर बिजली और वह गरज तपड़प के साथ बारिश के दिखाना शुरू कर दिया था। वहीं पर सारा दिन में आसमान में बादल छाए रहे हैं। जहाँ की वह बारिश का दिखा असर वहाँ पर भी तालाबों और खेतों के नालों सड़कों के गड्ढों पर भी बारिश का पानी भर गया है। वहीं पर सड़कों के बारिश में स्कूलों की छात्रा की छुट्टी के समय भी भीगते हुए दिखे। वही ग्रामीणों ने इलाके में भी जल प्रभाव हो गया है। वही जहां पर बारिश का पानी निकलने से उचित व प्रबंध नहीं था, वह लगातार बारिश के नालों से भी तालाबों से भी दिखा असर। जहां पर बारिश के पानी में तालाब भरे दिखे हैं और नालों में भी काफ़ी पानी रफ्तार से बहता हुआ दिखाई दे रहा है। जहाँ पर कि नवखोल के बारिश के पानी में पूरी तरह से जलमग्न दिखाई दे रहा है। प्राइम ब्रेकिंग न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन